हाँ किधर जाना है? हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम जा रहे हैं चाचा कोटा जाता रहता हूँ, मेरे यहाँ पे ज़्यादा दूर नहीं। हम ऐसे पिकनिक स्पॉट है तो जाते रहते हैं। आज राइडिंग के हिसाब से जा रहे हैं, राइड करेंगे वहाँ पे। अच्छा, और रोड भी होगा, ऑफ रोड भी होगा, मज़े करते हैं और जल्दी से शिफ्ट होते हैं गोप्रो पे और दिखाते हैं कौन कौन साथ में आ रहा है। बाकी जो लास्ट व्लॉग में जो भाई लोग थे वही इस व्लॉग में वापस हैं, वही वापस साथ में आ रहे हैं, उन्हीं के साथ मैं जा रहा हूँ। वैसे तो आप उनसे अवेयर तो हो ही गए होंगे। अगर और कोई एक्स्ट्रा आता है तो फिर मैं भी इंट्रो कर लूँगा और आपको भी उनसे इंट्रो करा दूँगा। सो फ्रेंड्स, स्टेला को बाहर निकाल लिया और चक्षु भाई भी हमारे साथ आ चुके हैं उनकी ड्यूक लेके, ड्यूक 390। गोप्रो पे शिफ्ट होते हैं और जल्दी से निकलते हैं। बाइक पे बैठ चुके हैं, जल्दी से ग्लव्स पहनते हैं और निकलते हैं। वैसे आज हल्की हल्की बारिश भी है तो बारिश में तो मज़ा ही आ जाएगा ऑफ रोडिंग करने में। तो वैसे तो कर तो GT 650 से रहा हूँ। चलो तो गाइस जल्दी से मीटअप पॉइंट पे पहुँचते हैं और आज कौन कौन आया है उनसे इंट्रो कराते हैं। आज की राइड भी सक्सेसफुल हो जाए बस। लगभग टाइम हो रहा है 6 बज रही है और 6 बजे का टाइम था वहाँ पे मीटअप का, तो मैं लेट हो चुका हूँ। चलो अच्छा है, इधर लाइटिंग है, कुछ तो दिख रहा होगा कैमरे के अंदर। मीटअप पॉइंट पे आ चुके हैं, यहाँ करते हैं मीटअप जल्दी से। चलो अभी कैमरा बंद करते हैं, दूसरे मोबाइल पे के शिफ्ट होते हैं। तो गाइस भी और भैया लोग आने बाकी हैं, तो फिर वो आ जाए फिर निकलेंगे। इतनी देर में यहाँ पे ड्यूक 200 जो है चक्षु भाई की, तो इसका रिव्यू करते हैं। वैसे तो स्टिकर बहुत अच्छे अच्छे लगा रखे, स्पीड लिमिट 69, माफिया एंड। चलो भैया आ चुके हैं। सो गाइस हेलमेट पहन लिया है, आज की राइड के लिए निकलते हैं ग्लव्स पहन के। चलो निकल चुके हैं हम। आज और कोई आया नहीं, मंडे है तो सब काम पर रहते हैं, हमें वेले हैं जो जा रहे हैं। तो ठीक है यार, राइडिंग इज मैंडेटरी। बाकी बारिश गिर गई तो अच्छा लग रहा है, थोड़ा और ठंडा हो गया है माहौल। पर बिन मौसम बारिश गिरी है तो कुछ मज़ा नहीं आया देख के। बारिश हो जाने के बाद रोड पूरा गीला हो चुका है। देखते हैं, वहाँ पे थोड़ा ऑफ रोडिंग भी करनी पड़ेगी। तो कैसे करते हैं, क्योंकि चिकनाहट आ गई होगी पानी की वजह से मिट्टी में। बारिश आगे ज़्यादा मिलेगी अपन को, क्या करें? टाइगर पॉइंट तक चले? कहाँ तक? टाइगर को? हाँ वहाँ चल, पास भी है, फटाफट जाके आराम से एंजॉय कर पाएंगे। चलो ठीक है। ये क्या अपन को मौसम दिख रहा है ना? हाँ बाल छाड़ देगा। ठीक है, ये चढ़ेगी टाइगर पॉइंट तक? आराम से। चलो ठीक है। मैं कि ये ध्यान रखना, देख गाड़ी कोई भी चढ़ जाती है, ध्यान ये रखना कि पत्थर रिसीव रास्ता नहीं है, ऐसा रोड नहीं है, हाँ ट्रेल है। अच्छा तो आराम से पीछे धीरे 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 करते हुए, ओवर पुश मत कर देना। ठीक है। तो चेंज किया है क्योंकि आगे बारिश और मिल सकती है, तो उस वजह से भी हम नियरेस्ट कोई प्लेस पे जाएंगे, टाइगर पॉइंट पे। दिस इज़ ब्यूटी ऑफ अवर बांसवाड़ा। राजस्थान में कहते हो ना कि पानी नहीं है, देख लो भाई राजस्थान में हाल पानी। एक टाइगर पॉइंट ही है जो मैं पहले कभी गया नहीं, इन लोगों के साथ ही जा रहा हूँ। ऑफ रोडिंग भी हो जाएगी आज GT के साथ, मुझे कुछ हो जाए चलेगा भाई, इसको नहीं होना चाहिए। अच्छा है ग्लव्स पहन रखे हैं, हाथ में ठंड थोड़ी कम लग रही है। अगर ठंड में आप राइडिंग कर रहे हो तो ग्लव्स तो बहुत ज़रूरी है, ठंड से भी बचाएंगे। कुछ ऐसी जगह है, वाह कितना सही जगह है। अगर कोई आया भी नहीं हो इस रास्ते पे
जिसने कभी टाइगर पॉइंट देखा नहीं हो, जो बांसवाड़ा से हो, वो भी एक बार, पर जिसको प्रॉपर बाइक चलाने आती हो वही है, क्योंकि रोड बहुत ख़राब है, रोड है ही नहीं आने की यहाँ पे। बंद हो गई, चढ़ जानी चाहिए। यो भाई साहब बंद हो रहा है। सो आज हुई है ऑफ रोडिंग तगड़ी वाली। वी आर फाइनली रिच्ड इन दिस ब्यूटीफुल स्पेस। भाई 2-3 बार बंद हो चुकी गाड़ी, मज़ा आ गया। ये हर्डल थोड़ा सा का एक ही पेज है बस इसमें। बस इतना ही है ये चीज़। चलो बढ़िया है। सो फ्रेंड्स, हम पहुंच चुके हैं टाइगर पॉइंट पे। तो ऐसा कुछ है नियरेस्ट इन बांसवाड़ा। सो चलते हैं ऊपर। इस टाइप की कोई बिल्डिंग है। व्यू तो बहुत प्यारा है। दिस इज द ब्यूटी ऑफ आवर बांसवाड़ा। और राजस्थान का भी पानी दिखाएंगे। यहाँ पे बैठते हैं थोड़ी देर और मैगी की बनाते हैं और दिखाते हैं, फिर निकलते हैं थोड़ी देर में। तो नीचे अंदर छोटा सा बैठने का बना रखा है, बैठे हैं ऐसे। छोटे छोटे बर्तन, छोटे छोटा स्टोव। मैगी बन रही है, कॉफ़ी बन चुकी है, ब्लैक कॉफ़ी। राइड पे आने के ये फायदे हैं, एंजॉयमेंट भी हो जाता, खाने का खाना भी हो जाता। चलो मैगी तो बन चुकी है, पर एक चीज़ और बतानी थी मेरे को कि ये जो चीज़ें लोग आते हैं और यहाँ पे जो डेकोरेशन की तरह सजा के रखा है ना, ये चीज़ें सारी अपने एक बार घर ले जाया करो। क्या है ना कि यहाँ पे सजाने लायक कोई है नहीं और कोई देखने भी नहीं आएगा यहाँ सजाओगे तो थोड़ा ध्यान रखो यार। बाकी वो मैगी खाएंगे, एंजॉय करेंगे और चलते बनेंगे। तो बैग पैक कर लिया है, अब निकलते हैं। पर बारिश आ रही है बहुत तेज़, अगर दिख रही हो तो यहाँ फंस चुके हैं हम। 2 घंटे से बैठे हुए हैं, बारिश रुकेगी रुकेगी, रुक ही नहीं रही है। बहुत परेशान कर रखा है यार। हाँ ये कर सकते हैं ना, अंदर बैठ के नया एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं जीटी के अंदर, और क्या। चक्षु भाई को लग तो रही है ठंड यार, वही अभी से हेलमेट पहन के बैठे हुए हैं। ये दिल लुटा हुआ है चक्षु भाई का। तो निकल गए हैं, अब निकलो क्योंकि लेट हो गए हैं और बारिश भी बहुत तेज़ आ रही है, तो यहाँ से भागना ही सही रहेगा। सो ये हो गए। सो गाइस निकलते हैं। चली जाएगी चलो चलो उतर जाएंगे। शांति। भाई साहब बारिश में ऑफ रोडिंग स्लिपरी, फुली स्लिपरी। अगर मैं यहाँ इस चला कर लेके गिरा तो मुझे बहुत दुख होगा। तो चलो पहुँचने ही वाले हैं नीचे, खड्डे में नहीं। आज हो गई प्रॉपर ऑफ रोडिंग, आराम से जाना है। बच गया वायर। किधर जाना है, रास्ता किसको पता है। चलो इधर तो गेट बंद है। और नो गलत उतर गया। शिट फक। फाइनली आ गए नीचे। हाँ ना कुछ नहीं हुआ, उल्टा घुस गया था उस तरफ, तो उधर घर आ गए वो उनके। यहाँ पे अड़ी है हल्की सी, पता नहीं। तो चक्षु भाई भी आ गए हैं, चलते हैं अब। चलो
अच्छा हेलमेट पहन रखा है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। और GoPro भी वाटर प्रूफ है, इसमें बच गए। आज हेलमेट और शूज़ की अहमियत पता चली कितने काम के। जब आप ऑफ रोडिंग कर रहे हो और बाइक चला रहे हो, बाइक राइडिंग कर रहे हो, तो हेलमेट और शूज़ बहुत ज़रूरी है। वो पानी उतर रहा अंदर तक, फील हो रहा है ऊपर। यो चलो, तो भाई पूरा भीग चुका हूँ मैं, फुल बारिश है पूरा बांसवाड़ा में। दोनों फ़ोन पे गए होंगे मेरे। तो अंदर तक फील हो रहा है पानी, पानी उतर रहा है धीरे धीरे। ये जो फीलिंग है ना, बहुत गंदी फील हो रही है। जिस हिसाब से ड्यूक आवाज़ कर रही है ना, कहते हैं छपरी गाड़ी है भी सही, पर चलाने वाले के ऊपर डिपेंड है वो कैसे चलाता है और कैसे उस गाड़ी को प्रेजेंट करता है। तो यार निकलो जल्दी से यहाँ से, आदत करने लग गया। क्लच में ये दिक्कत है, फिर ऊपर से बारिश भी है, पूरे ग्लव्स गीले हो गए तो कंफर्टेबल भी नहीं है। चलो वहाँ मिलते हैं, ठीक है चलो। चल चलो, नहीं नहीं अभी घर घर घर। तेरे को जाना हो तो तू जा, मेरे को घर जाना पड़ेगा। हाँ फ़ोन ये वाला भीग गया, पूरा गंदा हो गया। घर ही जा रहे हैं सीधा, अभी कहीं जाना नहीं है क्योंकि बहुत भीग चुके हैं पूरे। तो हो रही है फ़ोन की चिंता, क्योंकि जो फ़ोन जिससे मैं ऑडियो रिकॉर्ड करता हूँ वो वाला हो चुका, वो उसकी डिस्प्ले टूटी हुई, अगर उसमें पानी चला गया तो दिक्कत वाला काम हो जाएगा। चलो फाइनली घर पहुँच चुके हैं, इतनी देर की स्ट्रगल के बाद। सुबह 6 बजे के निकले थे, अभी आ रहा हूँ 11 बजे। फाइनली आ गए, और भाई तो पीछे से चले गए। सो घर आ चुके हैं और ब्लॉग एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब एंड लाइक एंड शेयर, और बहुत सारा प्यार दो। और मेहनत कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, बस कोई गलती हो तो बता दो, तो फिर मैं उस गलती को सुधारने की कोशिश करूँगा। चलो बाय, अभी ब्लॉग यहीं एंड करते हैं।